ये आज का ब्लॉग है 15 अगस्त के बारे में। तो हम निकल रहे हैं रैली के लिए। तो रैली में जहाँ जहाँ जाते हैं आपको दिखाते रहेंगे, आगे देखते रहिएगा कहाँ कहाँ जाते हैं, क्या क्या आज हमारे सिटी में प्रोग्राम है। तैयार कर रहे हैं पार्ट 1 पार्ट 2। सबसे पहले आए हम लोग शहीद पार्क, यहाँ पे भी प्रोग्राम है। आपको दिखाता हूँ आगे। मैं कारगिल शहीद सुरेंद्र सिंह पार्क में। ये पार्क जो है सुरेंद्र सिंह के नाम पे है। ये कारगिल की लड़ाई में शहीद हुए थे। यहाँ पे कुछ लोग पहले ही से हैं। यहाँ पे सुबह से लगने की जो आर्मी की तैयारी कर रहे हैं वो भी लोग आए हुए हैं यहाँ पे अभी। अभी सब आ रहे हैं यहाँ पे जनगणना की तैयारी करने के लिए, राष्ट्रगान के लिए। अभी रुके हुए हैं यहाँ पे, तो कोल्ड ड्रिंक के साथ चाय चल रही है हम लोगों की। समोसे खाने दो ना, खाने दो।
ये